दोस्तों आपने कभी तो ट्रेन के सबसे पिछले डिब्बा पर एक्स लिखा देखा ही होगा। क्या आपको पता है इस एक्स का मतलब क्या होता है? नहीं तो चलो मैं आपको बताता हूँ। देखो, अगर कोई ट्रेन किसी स्टेशन से किसी और स्टेशन पर प्रस्थान करता है तो स्टेशन मास्टर को पता तो चलना चाहिए कि ट्रेन जो है मेरा पूरा आया है या आधा डिब्बा कुछ डिब्बा पीछे ही छूट गया। इसको जानने के लिए जो है गवर्नमेंट ने सबसे पिछला डिब्बा पर एक्स लिखना शुरू कर दिया। इस एक्स का मतलब ये होता है दोस्तों, अगर किसी ट्रेन पर एक्स सबसे पिछला डिब्बा पर लिखा हुआ नहीं रहता है तो जो है स्टेशन मास्टर को इन्फॉर्मेशन दे दिया जाता है ट्रेन का डिब्बा जो है पीछा में ही रह गया है, छूट गया है, उसका जो है जांच शुरू करे। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताना।